इंदौर चिड़ियाघर में बहुप्रतीक्षित वॉक इन एवियरी विकसित हो गई है, जिसे अब जल्द ही दर्शकों के लिए खोल दिया जाएगा। दर्शक नाम मात्र शुल्क पर न सिर्फ पक्षियों को देख सकेंगे, बल्कि उनके बीच वक्त बिताने के साथ उनकी जानकारी भी ले पाएंगे। वहीं जू प्रबंधन की मंशा है कि जल्द ही इस नई सौगात को दर्शकों के लिए शुरू किया जाए। दरअसल इंदौर के कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय में बहुप्रतीक्षित एवियरी बनकर तैयार है। 16,000 वर्ग फीट भूमि पर विकसित इस एवियरी में आगंतुक पक्षियों की विदेशी प्रजातियों को देख सकते हैं। चिड़ियाघर द्वारा 22 प्रजाति के विदेशी पक्षी ब्राजील, जापान, अफ्रीका, यूरोप से लाए गए हैं। वॉक इन एवियरी में पक्षियों के लिए अलग अलग पिंजरे भी बनाए गए हैं। आपको बता दें कि इससे पहले इंदौर चिड़ियाघर में कोई विदेशी पक्षी नहीं था। हालांकि नई सौगात के लिए दर्शकों को शुल्क भी अदा करना होगा, जिसका निर्धारण नगर निगम द्वारा किया जाएगा। देखिए, ये सारी हम लोगों ने बीओटी पर ये प्रोजेक्ट दिया है और उसमें बर्ड एक्सपर्ट की निगरानी में ये सारी चीज़ें हो रही है। और सबसे बड़ी बात है कि सारे उसमें एग्जोटिक बर्ड है, इंडिजिनस एक भी नहीं है, देसी एक भी नहीं, सारे विदेशी, जिसमें साउथ अमेरिका से लेकर न्यूजीलैंड से लेकर ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका के बर्ड्स हैं। काफ़ी कलरफुल है, रंगीन बर्ड्स हैं और कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जो विजिटर्स ने कभी देखे नहीं होंगे। तो स्टूडेंट को भी उससे काफ़ी कुछ एग्जोटिक बर्ड के बारे में देखने सुनने को समझने को मौका मिलेगा और एक अच्छा प्रोजेक्ट हमारे जू हमारे शहर के दर्शकों के लिए मिलेगा, जो काफ़ी उनके लिए ज्ञानवर्धक तो रहेगा ही, लेकिन उनको इसके अलावा मनोरंजन का भी एक नया आयाम खुलेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, स्काई प्रदेश, इंदौर।